इस्लाम का इतिहास। इस्लाम धर्म की शुरुआत 7वीं शताब्दी में अरब प्रायद्वीप में हुई थी। इसका संस्थापक पैगंबर मोहम्मद को माना जाता है, जिन्हें इस्लाम में अंतिम और सबसे महत्वपूर्ण पैगंबर कहा जाता है। पैगंबर मोहम्मद का जन्म 570 ईस्वी में मक्का में हुआ था। उनके जीवन के शुरुआती साल व्यापार और समाज सेवा में बीते। 610 ईस्वी में उन्हें हरा पर्वत गुफा हिरा में ईश्वर अल्लाह की ओर से पहला प्रकाशन वही मिला। इस घटना ने इस्लाम धर्म की नींव रखी। मोहम्मद ने अल्लाह की एकेश्वरवाद, तौहीद और न्याय का संदेश दिया। उन्होंने समाज में फैली अज्ञानता, बहुदेववाद और असमानता के खिलाफ आवाज़ उठाई। उनके अनुयायियों को मुसलमान कहा जाता है। इस्लाम का पवित्र ग्रंथ कुरान है, जिसमें अल्लाह के आदेश और मार्गदर्शन दिए गए हैं।